सूर्य से निकलने वाली शक्तिशाली सौर ज्वालाएं पृथ्वी पर क्या प्रभाव डालती हैं? यह एक महत्वपूर्ण खगोलीय घटना है जिसे समझना आवश्यक है। ये ज्वालाएं संचार, जीपीएस और उपग्रहों को बाधित कर सकती हैं, जिससे गंभीर समस्याएं उत्पन्न हो सकती हैं। हवाई यात्रा और रेडियो सिग्नल भी प्रभावित होते हैं। पृथ्वी का चुंबकीय क्षेत्र हमें बचाता है, पर तीव्र ज्वालाएं इसे भी प्रभावित कर सकती हैं, जिससे बड़े पैमाने पर बिजली गुल हो सकती है। इन खगोलीय घटनाओं को समझें और भविष्य की तैयारी करें। ऐसी और शैक्षिक जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को साझा करें।